ये आप लोग देख सकते हैं कितनी पुरानी फ्रिज है। एलजी का पुरानी फ्रिज है। अब इस पे देखना वाटरप्रूफ स्टिकर लग जाएगा। ये हमारा स्टिकर लग गया है। ये वाटरप्रूफ स्टिकर है। अगर आप लोग को भी घर में पुराने फ्रिज हो, अगर लगता है कि हमें इसको कबाड़ में बेचना है या कबाड़ी को देना है, तो उससे बढ़िया है कि आप स्टिकर ये वॉलपेपर लगवा सकते हैं। वाटरप्रूफ वॉलपेपर है, बहुत बढ़िया लगता है लगने के बाद।